get low when the whistle go. हाय फ्रेंड्स, आजकल रेडमी फ़ोन में एक प्रॉब्लम आ रही है। इसमें आप जब भी आउटगोइंग कॉल करते हैं वो लाउड स्पीकर ऑन करते हैं तो लाउड स्पीकर से आवाज़ नहीं आती है, पर आप मूवीज़ के लिए जब चलाते हैं तब भी लाउड स्पीकर में आवाज़ आती है, सॉन्ग सुनते हैं तब भी लाउड स्पीकर में आवाज़ आती है। पर आप जब आउटगोइंग कॉल करते हैं तो लाउड स्पीकर ऑन करते हैं उसमें आवाज़ नहीं आती। तो उसके लिए एक सोल्यूशन है। आप पहले सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे, सेटिंग्स पे जाएंगे और उसमें देखेंगे इंस्टॉल्ड ऐप्स होगा। ऐप सेटिंग के नीचे आएगा, यहाँ पे ऐप सेटिंग के नीचे सेकंड नंबर पे इंस्टॉल्ड ऐप, इस पर क्लिक करेंगे। इसका इसमें देखेंगे कॉन्टैक्ट एंड डायलर। कॉन्टैक्ट एंड डायलर थोड़ा सा नीचे आते जाएंगे, आपको यहाँ कॉन्टैक्ट एंड डायलर मिलेगा। ये रहा कॉन्टैक्ट एंड डायलर। इस कॉन्टैक्ट एंड डायलर में आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, इसे खोलेंगे। जैसे भी इस पर क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट ऑप्शन आएगा कॉन्टैक्ट एंड डायलर का। थोड़ा सा नीचे आएंगे, यहाँ पे लिखा होगा क्लियर डाटा। क्लियर डाटा पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ऑप्शन आएगा नीचे ओके का। आप नीचे ओके पे क्लिक कर देंगे, जिससे आपका राइट साइड में सारा 0 0 0 0 0 हो जाएगा। इससे आपका आधे से ज़्यादा प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी जो पहले आ रही थी। फिर इसके बाद सेकेंड आप क्या करेंगे, मेन स्क्रीन पे आएंगे। यहाँ पे देखेंगे नीचे से सेकेंड नंबर पे देखेंगे सिक्योरिटी लिखा हुआ है। सिक्योरिटी पे क्लिक करेंगे। सिक्योरिटी में जैसे आप क्लिक करेंगे वैसे ही एक ऑप्शन आएगा, देखेंगे इसमें देखेंगे लेफ्ट साइड में क्लीनर करके ऑप्शन आ रहा है। फर्स्ट ऑप्शन चाहे क्लीनर हो चाहे इसके कुछ और MBs लिखा हो, 200 MB 300 MB, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप इस पहले क्लीनर पे क्लिक करेंगे। जैसे क्लीनर पे क्लिक करेंगे तो आपका फ़ोन इसमें सर्च करेगा कि इसमें क्या क्या है, जिस डाटा को हमने वॉश करना है। ठीक है, इसमें करना क्या है आपको, बस ये नीचे क्लीन अप जो लिखा हुआ है, जैसे मेरे इसमें लिखा हुआ 69 MBs, नीचे ये देखिए नीचे वाली साइड 16 MBs में आप क्लिक करेंगे। जैसे आप 16 MBs पे क्लिक करें, यहाँ पर क्लीनर पे क्लिक करेंगे तो आपका नेक्स्ट पेज आ जाएगा। नेक्स्ट पेज में वो सारी जो फालतू जो MBs थी उनको डिलीट कर देगा और आपका फिर से ऐसी स्क्रीन आ जाएगी। इसके बाद आपको क्या करना है, मेन स्क्रीन पे आना है और आप देखेंगे कि जो आपकी पहली वाली प्रॉब्लम सॉरी सॉल्व हो जाएगी। पर इसके लिए आप अपना मोबाइल एक बार 5 मिनट के लिए स्विच ऑफ कर लीजिएगा, और 5 मिनट बाद जब ऑन करेंगे तो आप कॉल करेंगे और लाउड स्पीकर ऑन करेंगे तो आप देखेंगे आपको बहुत अच्छी कॉलिंग जारी होगी और लाउड स्पीकर भी। Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.